वेलकम टू माय चैनल सीतू पटेल टिप्स फॉर वुमेन। और फ्रेंड्स, आज मैं बताने वाली हूँ खांसी यदि आपको आती है, खांसी यदि आपको है तो उसके लिए जीरे का बहुत ही अच्छा प्रयोग मैं आपको आज बताने वाली हूँ। और इसका प्रयोग ज़रूर आप करिएगा और इसके बाद हमें कमेंट बॉक्स में भी इसके रिजल्ट ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, जब भी आपको खांसी आती है, जैसे कि मैंने कहा खांसी कई प्रकार की होती है, सूखी खांसी होती है, बलगम वाली खांसी होती है। तो यदि आपको खांसी हो रही है तो पहली बात तो आपको ये पता करना चाहिए कि आपको खांसी किस टाइप की हो रही है। और यदि बलगम वाली खांसी होती है तो उसका कफ धीरे धीरे निकल जाता है और फिर खांसी ठीक हो जाती है। और यदि आपको सूखी खांसी हो रही है तो इसके और भी कई उपाय हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए हम बात करेंगे खांसी की। 1 चम्मच फ्रेंड्स आपको जीरे का प्रयोग करना है। जीरे आपको 1 चम्मच लेना है और 1 चम्मच आप सौंफ पीस लीजिए और उसमें आधा चम्मच आपको शहद मिलाना है। यानी कि 1 चम्मच आपको जीरा लेना है और उतनी ही मात्रा में आपको सौंफ का भी प्रयोग करना है। फ्रेंड्स, सौंफ और जीरा एक जैसे ही होते हैं लेकिन दोनों ही अलग चीज़ें होती हैं। दोनों ही मसाले के रूप में प्रयोग किए जाते हैं और दोनों दिखने में भी एक जैसे होते हैं। लेकिन जीरे का जो कलर होता है वो हल्का सा डार्क होता है और सौंफ का कलर हरा होता है। तो फ्रेंड्स, ये दोनों चीज़ों को आपको बराबर मात्रा में मिलाना है और उसमें आधा चम्मच आपको शहद लेना है। दोनों चीज़ों को पाउडर मिलाकर उसमें शहद मिलाइए और फिर इसको मिलाकर आपको खाना है। खाने के बाद फ्रेंड्स, आप देखेंगे कि आपकी जो खांसी है वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। और इसका जो प्रयोग है आपको तीन तीन बार लेना है। यानी कि रोज़ आपको दिन में एक दिन में आपको 3 बार ये प्रयोग करना है, यानी कि 3 बार आपको इसको खाना है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को जरूर ऑन कर लें ताकि जब भी मैं इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ तो वो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो और ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।